हेलो दोस्तों, रिया की रसोई में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, हम जा रहे हैं आज ये घरेलू जो दवा हम बनाते हैं, खांसी जुकाम बुखार आजकल सबको हो रही है, ठंड का मौसम है। तो जिसको जिसको खांसी आती है या तो गले में खराश, उसके लिए ये रामबाण दवाई है दोस्तों। हाँ, तो ये देखिए, हमने 2-4 ठो ये काली मिर्च लिए हैं, 2-4 ठो लौंग है, छोटा सा अदरक का टुकड़ा है, तुलसी का पत्ता है और थोड़ा सा गुड़ है, ये थोड़ा सा चुटकी भर हल्दी है और ये है सरसों का तेल, ये देखिए। और इसको हम जा रहे हैं पीसने के लिए। आप लोग सिलबट्टा में पीसिए या तो मिक्सर में पीसिए, उसके बाद हम आपको बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने ये पीस लिए हैं और इसको हम गैस पे रख दिए हैं और इसमें हम थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, क्योंकि हमारा हल्दी पिसा हुआ था, इसलिए हमने इसको अलग निकाल दिए थे। ये सब चीज़ को हमने पीस लिए हैं, लौंग, तुलसी का पत्ता, काली मिर्च, इन सबको हमने अच्छे से पीस लिए थे। और अदरक को, ये देखिए, इसको हम मध्यम आंच पे चलाते रहेंगे। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए, फिर हमको बताइए। बिल्कुल रामबाण दवाई है दोस्तों ये देखिए दोस्तों, इसमें हम थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। ये देखिए, ज़्यादा नहीं, 2 चम्मच डालेंगे हम, क्योंकि हमारा सरसों का तेल बहुत बढ़िया है। ये आप लोग ज़रूर ट्राई करिए, हम ट्राई कर चुके हैं, हम तब आपको हम बता रहे हैं। बिल्कुल रामबाण दवाई 2 से 3 दिन में पुराने से पुरानी खांसी ये बिल्कुल ख़त्म कर देगी। ये देखिए दोस्तों, हमारे गांव में अक्सर किसी को खांसी आता है तो ज़रूर ये सब बना के खाते हैं। मानो सुबह सुबह खाना है इसको, बच्चे भी खा सकते हैं, बड़े लोग भी। बिल्कुल रामबाण इलाज है ये दोस्तों, घरेलू चीज़ है, कोई नुकसान वाला चीज़ ये नहीं है। ये देखिए, इसी तरह से हमको मध्यम आंच पे पकाना है इसको 2 से 3 मिनट तक। ये देखिए, हाँ, आपको पास से दिखाते हैं। ये देखिए, क्योंकि इसमें हम गुड़ डाल दिए हैं, ये बच्चे भी आराम से खा सकते हैं। थोड़ा थोड़ा तीखा तो लगेगा, तो कोई बच्चे ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं, तो इसमें थोड़ा सा आप लोग उनको शहद डाल के थोड़ा सा खिला दीजिएगा। तो दोस्तों, आप लोग ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, फिर हमको ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये नुस्खा आपको कैसे लगा दोस्तों। क्योंकि ठंडी का मौसम में अक्सर बच्चों को खांसी जुकाम, गले में खराश, हमारे बड़े लोग को भी ये सब चीज़ का प्रॉब्लम बहुत है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। इसको थोड़ा सा और गाढ़ा कर लेंगे, उसके बाद बस हमारा तैयार हो जाएगा ये। देखिए दोस्तों, बस हमको इतना ही पकाना है। ये देखिए, बस हम गैस को बंद कर देते हैं। ये देखिए आप लोग, बस हमको इतना ही पकाना है। ये देखिए, अब हम गैस को बंद कर देते हैं। ये देखिए, ये थोड़ा सा ये देखिए, हम आपको बता देते हैं दोस्तों, इसको किस तरह से खाना है। आपको सुबह खाली पेट खाना है और शाम को सोते समय खाना है। खाना खाने के बाद, उसके बाद आप लोग कुछ खाइएगा मत। तो देखिए, बच्चों को आप लोग थोड़ा सा दीजिएगा, बस इतना सा, बच्चे को, छोटे बच्चे को। और मतलब 5 साल के बच्चे को इतना सा देना है आपको, ये इतना सा, बस ज़्यादा नहीं।
और बड़ों को मतलब इतना देना है सुबह खाली पेट। इससे कोई नुकसान नहीं होगा दोस्तों बिल्कुल ये घरेलू चीज़ है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। ये देखिए बस 2 से 3 दिन आपको खाना है, ज़्यादा नहीं। उसके बाद देखिए ना बहुत ही परिवर्तन आएगा आपके खांसी में। बहुत ही रामबाण इलाज है ये, क्योंकि सबके घरों में ये सब चीज़ हमेशा रहता है। तो आप लोग ज़रूर बनाइए और हमको बताइए कि हमारा ये वीडियो आपको कैसे लगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को आप लोग लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।